क्या आपको भी बेस्ट रोल और कबाब खाने हैं, वो भी 100 के अंदर? कहाँ आना पड़ेगा? फास्ट बाइट। तो आज आगे हम लोग फास्ट बाइट में, जो तोपसिया में, और ये फेमस है अपने कबाब्स, रोल्स और चिकन चंगेजी के लिए। तो चलिए देखते हैं कि ये अपने हाइप को जस्टिफाई कर पाते हैं या नहीं। तो अगर आप कोलकाता में और अगर आपको ट्राई करना है बेस्ट चिकन चंगेजी और कबाब्स, तो यहाँ तो आपको भाई आना ही पड़ेगा। यहाँ नहीं आया तो कहाँ आया। तो सबसे पहले हम लोग ने ले लिया इनका चिकन मलाई कबाब, जिसका एक बाइट लेते ही ये मुंह में एकदम घुल गया। चिकन इतना सॉफ्ट और इतना जूसी था कि मैं क्या ही बोलूँ, दिल से बस एक ही आवाज़ निकला, वाह क्या स्वाद है। कबाब तो मैंने बहुत खाए, लेकिन इनका टेस्ट एक डिफरेंट लेवल में था भाई, मानना पड़ेगा। चिकन रोल तो आपने बहुत खाया होगा, लेकिन यहाँ का रोल आपको एक बार ट्राई करना ही पड़ेगा। दिस वॉज समथिंग डिफरेंट, और ये इतना लाजवाब, इतना टेस्टी, और चिकन इतना जूसी था ना कि मैं क्या ही बोलूँ। फर्स्ट बाइट लेते समझ में आ गया कि हाँ, ये अपने हाइप को जस्टिफाई करता है। फिर बारी आई चिकन चीज़ में और रोल की, जो खाने में इतना टेस्टी और इतना लोडेड था कि मैं आपको क्या ही बोलूँ। चिकन चीज़ और